खास खास के बुरा हाल है, बहुत सी चीजें ट्राई कर ली, बहुत सी दवाइयाँ, लेकिन किसी चीज से आराम ही नहीं हो रहा है। तो ऐसे केस में आप ट्राई कीजिए एक होम्योपैथिक कफ सिरप। इस कफ सिरप का नाम है स्टोबाल कफ सिरप, एसबीएल कंपनी की है। और इसकी एक एक ढक्कन आपको दिन में 3 बार लेना है। 5 ml सुबह दोपहर शाम लेना है। यदि 5 साल या उससे छोटे बच्चे हैं तो 2.5 ml उनको दिन में 3 बार आप ये सिरप दीजिए। आपकी खांसी के अंदर काफ़ी हद तक आराम होता हुआ देखने को मिलेगा। इसमें बहुत सारी होम्योपैथिक दवाइयाँ हमें देखने को मिलती है, जिसमें पल्सेटिला है, रोमैक्स है, स्पॉन्जिया है, स्टिक्टा है, कोकुलस है, ड्रोसिरा है, इपिकैक है, जस्टिशिया है। और इसके अलावा भी बहुत सी होम्योपैथिक मेडिसिन है जो खांसी के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर मानी गई है। ज़रूर ट्राई कीजिए।